दोस्तों, आज मैं आपको जल नीति क्रिया के बारे में बताऊंगी कि जल नीति क्रिया हमें क्यों करनी चाहिए। आजकल आप देख ही रहे हैं कि इतना कोरोना का प्रकोप बढ़ रहा है कि लोगों को सर्दी, जुकाम, नजला और एलर्जी की प्रॉब्लम हो रही है और गले में कफ बहुत ज्यादा बन रहा है, जिसके लिए हमें जल नीति क्रिया जरूर करनी चाहिए। जिन भी लोगों को गले में कफ बनने की शिकायत है, उनकी नॉस्ट्रल दोनों ब्लॉक रहती है, यहाँ से बार बार छींकें आती है, उनको एलर्जी है, उनको अस्थमा है उनको, और उनके सर में दर्द बना रहता है, टॉन्सिल्स हैं, इन सभी चीजों के लिए जल नीति बहुत अधिक फायदेमंद है। इसीलिए हफ्ते में 2 दिन तो हमें जल नीति जरूर करनी चाहिए। अब मैं आपको बताती हूँ कि जल नीति करने के लिए हमें क्या क्या चीज की जरूरत है। जल नीति के लिए तो मुझे एक टॉवल चाहिए, सेंधा नमक चाहिए थोड़ा सा, वार्म वाटर चाहिए एंड मेथी का लोटा चाहिए। या आप इसे ऑनलाइन मंगा सकती हैं। जल नीति क्रिया मैं बताऊंगी कि जल नीति क्रिया कैसे की जाती है। ये हमारी दोनों नॉस्ट्रिल को क्लीन करेगा और ये नेजल कैविटी को क्लीन करने का काम हमारा ये करेगा, जिससे हमारी जो नाक बंद है वो पूरी तरीके से खुल जाएगी, साइनस पूरी तरीके से गल जाएगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि जल नीति क्रिया कैसे करनी चाहिए। हमें ऐसे बैठना है, अगर आप स्वस्थ हैं तो ऐसे बैठिए, अगर स्वस्थ नहीं है तो एक चौका लगाइए और इसमें बैठ जाइए। सबसे पहले मैंने वार्म वाटर भरा लोटे पे, ये देखिए पूरा वार्म वाटर है, जितना कि आप सहन कर सकते हैं। मुंह में हल्का वार्म वाटर है। ये मैंने पूरा का पूरा अपना लोटा वार्म वाटर डाल दिया है इसमें। अब इसमें मैंने चुटकी भर सेंधा नमक, ये मैं दोनों नॉस्ट्रिल के लिए बना रही हूँ तो इसलिए मैं 2 चुटकी डाल रही हूँ। हाफ से एक करूंगी, हाफ से एक करके दिखाऊंगी। अब इसे हमने स्पून से पूरी तरीके से मिला लिया है। इसे रखेंगे। अगर आप स्वस्थ हैं तो आप ऐसे बैठिए और यहाँ पे हल्का गीला छींटे पड़ते हैं पानी के, तो टॉवल आप लगा सकते हैं। ये अब देखिए कौन सी नॉस्ट्रिल आपकी चल रही है, चेक कीजिए। पहले इसे बंद कीजिए। मेरी लेफ्ट नॉस्ट्रिल चल रही है, तो मैं पहले लेफ्ट से पानी निकालूंगी। अब आप देखिए, ऐसा करना है कि सोचना है नाक से श्वास तो लेनी ही नहीं है, थोड़ी देर भूल जाना है कि हमें नाक से श्वास लेनी है। जल नीति करते समय हमें मुंह से पूरी की पूरी श्वास लेनी है। अब आप देखिए मैं इसे कैसे करती हूँ। मैंने देखा, मैंने दोनों नॉस्ट्रिल चेक करी कि मेरी कौन सी चल रही है। मेरी लेफ्ट वाली चल रही है, तो मैंने इसे अपनी राइट साइड में लगाया। आप देखिए मुंह खोल लिया, भूल गए कि हमको नाक से सांस लेनी है, और ऐसे करके इसको यहाँ पे फिक्स किया, मुंह थोड़ा सा खोला, ये मैंने लेफ्ट से किया। अब मैं आपको इसे राइट से करके दिखाऊंगी। देखना, हाफ मैंने अब देखिए लगाया मैंने लेफ्ट की तरफ, मुंह खोला और मुंह से ही सांस ली। दोनों नॉस्ट्रिल से किया, नोज को पोंछा। ये नेजल कैविटी को पूरी तरीके से क्लीन करने का काम करेगा। खड़ी हुई में टॉवल ऐसे लगाया, मैंने टॉवल रख दिया, पादहस्तासन में ही, और पानी सारा फेंका।
इसे तब तक करेंगे जब तक कि आपका पूरा नॉस्ट्रिल से, दोनों नॉस्ट्रिल से पानी निकल ना जाए। अब थोड़ी देर हम सांस बाहर छोड़ेंगे बैठ के। निकाला, पूरी तरीके से नोज पोंछी। ये क्या काम करेगा, आपके यहाँ पे जो ब्लॉकेज रहती है उसे पूरी तरीके से ठीक करेगा और दोनों नॉस्ट्रिल को क्लीन करेगा। नेजल कैविटी पूरी तरीके से क्लीन हो जाएगी इससे। इसीलिए हफ्ते में 2 दिन आपको नीति क्रिया जरूर करनी है, इस समय जो कोरोना वायरस का अटैक चल रहा है। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा वीडियो को शेयर करके अपने दोस्तों तक भी पहुंचाइए। नमस्ते, थैंक यू।